किसी को कोई जानकारी मिले नहीं, बोले कैसी हालत में ये कैसे अभी मानस का कोई पुलिस वाले ने सब अभी फोन भी बंद है, बराबर सबका फोन भी मोबाइल भी बंद है। वही स्टार्टिंग पटनी सुमित बोल रहा हूँ। इधर क्रिकेट पीछे खेल रहे थे और ऑफिस में वो जब टेकअप हुआ तब नीचे उसका टायर निकल के वो पोजीशन पे कैप्टन की वजह से वो पोजीशन आती है, पोजीशन वो बिल्डिंग के अथरा के वो अंदर हाउसिंग बोर्ड में निकल गया, अंदर घुस गया था। 9 लोग को बचा लिया है हमने और शायद दूसरे तो गंभीर हालत में, वो बचे तो नहीं है अभी, घायल ही है सभी। 1:45 बजे वो भी ये घटना, हाँ 1:45 बजे। वैसा तो आइडिया नहीं है, लोग को बचा शायद हम एयरपोर्ट में शायद शायद उसका एयर इंडिया का वो एयर इंडिया का जंबो फ्लाइट थी और उसकी पोजीशन जब टेकऑफ हुआ तब वो टायर आता है ना, टायर लैंड होने के बाद हाउसिंग पे दूसरा वो पूरा क्रैश हो गया है। एक घटना घटी हमको मालूम नहीं है, पर अभी मेरी लड़की की वो अंदर रोटली बनाने आ रही थी डॉक्टर की और हमको पता चला कि यहाँ बलून फूटा तो हम भाग के देखते हैं, पर हमारी लड़कियां सब अंदर है, मेरी भाभी भी अंदर है, सब बाजू वाली नहीं। अभी कुछ मैसेज नहीं है, कभी फोन भी नहीं है, अभी तक फोन सबका बंद बता रहा है।